सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। तो जय श्री राम आप सभी को। ये देखिए अभी मेरा गाड़ी का क्लच कवर खोला जा रहा है। रीजन बिहाइंड की इसमें अभी डाला जाएगा ये सीजर गियर का। इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम है, थोड़ा सा आवाज़ ज़्यादा ये आ गया तो अभी इसको चेंज करना पड़ रहा है। क्योंकि होता क्या है ना कि इसका जो स्प्रिंग होता है सीजर गियर का ख़राब हो जाता है। इसके कारण क्या है ना कि पूरा आवाज़ करने लगता है। ठीक है, तो ये अभी पूरा चेंज करेंगे। और आप देख सकते हैं पूरा क्लच कवर खोला जा रहा है और इसमें कुछ टाइपिट वगैरह भी एक थोड़ा मिलाना है, तो टाइपिट भी मिलाया जाएगा। तो लास्ट तक बने रहिए इस वीडियो में और वीडियो एंजॉय कीजिए। तो डॉक्टर साहब क्या लगता है कब तक काम क्लियर हो जाएगा? आधा घंटा बस। तो ये बता रहे हैं आधा घंटा में पूरा काम क्लियर हो जाएगा। अब देख सकते हैं पूरा खोला जा चुका है और इंजन वाला भी निकल रहा है। तो ये देखिए पूरा खुल चुका है और देखते हैं क्या कंडीशन रहता है सीजर गियर का। पूरा सीजर गियर अभी बाहर आ जाएगा। चला किसको? तो भाई बस यही सब सीन क्या है ना कि छोटा से छोटा प्रॉब्लम को आप इसको ही करते रहो। सीजर गियर का कंडीशन दिखाइएगा थोड़ा। दूसरा वायर सेट हो सकता है ना प्ले ज़्यादा हो गया, ज़्यादा हो गया गर्म ना? होने के बाद और ज़्यादा। ये देख सकते हैं, ये अभी दिखाएं। ये अभी इतना में ही इतना ज़्यादा प्ले है, मैं आपको नहीं दिखा सकता ऐसे करके कहाँ से दिक्कत हो रहा है। आप देख सकते हैं। ठीक है, अभी ये थोड़ा सा भी इंजन हीट होगा ना तो ये पूरा ज़्यादा प्ले हो जाएगा और इसके कारण इतना ज़्यादा गंदा आवाज़ आ रहा था, मैं क्या ही बोलूँ। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ न्यू वाला सीजर गियर, मैं आपको दिखाता हूँ। तो वही आप देख सकते हैं ये न्यू वाला सीजर गियर है और ये ओल्ड वाला। ठीक है, आप ओल्ड में देखो कितना ज़्यादा अभी प्ले है, जबकि ये गर्म नहीं है भाई। ठीक है, गर्म होने के बाद और पूरा ज़्यादा प्ले हो जाता है और इसका आप देख सकते हो। ठीक है, एक तरफ तो पूरा हिल ही नहीं रहा है हमसे, तो ये अंतर आता है भाई। और इसको आप इग्नोर करोगे तो इससे और भी इफेक्ट आता है इंजन पे, जो कि आप इग्नोर मत करो। ठीक है, तो बाकी हम आपको दिखाते हैं उधर। तो वही सभी आप देख सकते हैं अभी सीजर गियर यहाँ पे सेट किया जा रहा है। एक गैजेट है इसको सेट करने वाला और यहाँ पे इसको अढ़ाई पे रखा जाएगा, बिकॉज ये बाइक का अढ़ाई पे ही रखा जाता है और फिर इसको उसमें सेट किया जाएगा। ठीक है, और इसको ऐसे ही डालेंगे। बस इतना ही है, छोटा मोटा प्रॉब्लम जो भी अगर आपको देखने को मिले तो सीधा उसको एकदम रिप्लेस मारो भाई। इंजन में कोई पार्ट्स अगर आप चेंज करवा रहे हो ना तो उसमें कोई कंप्रोमाइज़ मत ही करो, तो ज़्यादा बेटर रहेगा। क्योंकि बाहर का जो भी पार्ट्स है ना वो इजीली चेंज हो जाता है, इंजन का जो पार्ट्स है इजीली चेंज नहीं होता है। ठीक है, तो आप देख सकते हो। तो गाइस फाइनली देखिए सीजर गियर पूरा फिट हो चुका है और अभी बस इसको एक सीजर गियर का कवर इसमें लगाया जा रहा है। अगर आप डाल दीजिएगा तो ये सब छोटी मोटी चीज़ बहुत ही इंजन पे इफेक्ट डालता है गाइस। ठीक है, तो ये सब चीज़ दिखवा लिया कीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं पूरा भी नट लगाया जा रहा है और पूरा प्रॉपर ये फिक्स हो चुका है गाइस। ठीक है, अभी गाड़ी पूरा एकदम स्मूथ हो गया। सीजर गियर का बहुत मेन रोल होता है भाई, इसका आवाज़ से बहुत लेना देना, जो बोलते हैं ना बहुत ज़्यादा आवाज़ आवे हमारी तो आवाज़ चेंज कर देते हमारा ठीक हो जाए क्या नहीं। इससे और बढ़िया है मेरे पास सीजर गियर है, अभी एकदम नया वाला लग गया। ये देखिएगा इसे भी पूरा, हाँ टाइपिट मिलवाना है, टाइपिट भी लूज हो गया है गाड़ी का। तो देखिए फाइनली एक कैप इसमें फिक्स किया जा रहा है, बाकी सारा ये नट टाइट हो गया। ठीक है, तो मैं इसका आवाज़ भी आपको सुनाऊंगा, अभी पहले इसका टाइपिट पहले ही हो जाए। तो देखिए अभी मोबिल पूरा नहीं निकाला गया था, तो अभी इसमें पूरा रिफ़िल किया जाएगा मोबिल। अब देख सकते हैं इंजन ऑयल जो भी निकला था आधा और अभी डाला जा रहा है। ठीक है, सेम इंजन ऑयल। और बस अभी इसका ज़्यादा कुछ काम नहीं है गाइस, सारा काम तो आपको पता है कि एक छोटा चीज़ रहता है, तो मैं इसको करवाते रहता हूँ। और अभी बस इसका टाइपिट यहाँ से चेक किया जाएगा। टाइपिट चेक क्या करना भाई, थोड़ा सा प्रॉब्लम है टाइपिट में, क्योंकि जब छत्तीसगढ़ से कंटिन्यू राइड किए थे आते जाने में थोड़ा सा टाइपिट में ही हुआ था। वो क्या होता है ना कि कंटिन्यू राइड करने पे सब चीज़ चेक करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है गाइस। ठीक है, तो अभी इसको भी सही करवा लेंगे। और क्योंकि मेटल है गाइस तो ज़्यादा हीट होने के बाद ये थोड़ा सा ये फैलता है, आपको पता ही है। तो उस कंडीशन में क्या होता है ना कि थोड़ा सा ढीला हो जाता है, तो अभी ये चेक करेंगे। टैंक नहीं खोलना पड़ेगा, ऐसे ही हो जाएगा। ठीक है, तो अभी देखिए चेक कर रहे हैं और अभी पता चल जाएगा क्या कंडीशन है। टाइपिट ठीक है, आगे वाला गर्मी के टाइम में ज़्यादा टाइट नहीं दे सकते। हाँ वो तो पता है।
गर्मी के टाइम में फैलता है गर्म होकर लो, मेटल है ना, जहाँ फैला अब हीट हो गया गाड़ी, कंप्रेसर भाग जाएगा तुरंत। एकदम माइनर है। अभी इसका एक टाइपिट तो टाइट है, बट दूसरा वो एग्जॉस्ट वाला है ना, एग्जॉस्ट टाइपिट वो थोड़ा सा ये लूज है, तो माइनर है एक गुना, तो उसको अभी टाइट किया जा रहा है। उसके बाद एकदम पूरा गाड़ी सही हो जाएगा भाई। अच्छा, टाइपिट से स्पीड में भी प्रॉब्लम होता है क्या इश्यू आता है उसमें? लेट पिकअप पकड़ना, लॉन्च लेट होना, ज़्यादा टाइट रहेगा तो लेट पिकअप पकड़ेगा। हाँ, RPM ऊपर जाना लेकिन पिकअप कम। तो ये सब सीन है गाइस। हर चीज़ चेक करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो लंबा खर्चा पड़ सकता है। बस सही मेंटेनेंस चाहिए, टाइम टू टाइम इंजन वाला आप चेंज करो, ये मेंटेनेंस में रखिए गाड़ी, बाकी कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। नॉइज़ का तो बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो बाकी मेरा काम पूरा अभी कंप्लीट होने वाला है, उसके बाद फिर हम आपको आवाज़ सुनाएंगे, ठीक है। तो भाई सो फाइनली वो पूरा टाइट हो चुका है, अब बाइक स्टार्ट होगी और पता भी चल ही जाएगा कि क्या सीन है, ठीक है। गाइस आप आवाज़ सुन सकते हैं, कितना आवाज़ स्मूथ हो गया है गाइस। सीधे गेट में आवाज़ का 10 लीटर छोड़ लेगा, मैं खट। ठीक है, चलिए काम खत्म। तो गाइस फाइनली मेरा काम कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। आप आवाज़ सुन सकते हैं, एकदम स्मूथ हो गया। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, ठीक है। फिलहाल कुछ नहीं होगा। और आपका कुछ भी सवाल हो आप कमेंट करो, ठीक है, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। बाइक रिलेटेड कुछ भी आपको पूछना है आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय जय श्री राम, टेक केयर, लव यू ऑल।